एक घने जंगलों में एक पेड़ था जिस पर एक चिड़िया रहती थी। वह चिड़िया रोज एक मगरमच्छ के मुंह पर जाकर बैठ जाती थी और मगरमच्छ भी उसे कुछ नहीं करता था। जब भी कोई चील या कौवा उस चिड़िया को झपटने आते थे तो वह मगरमच्छ उसकी रक्षा करता था और उन्हें भगा देता था। चिड़िया और मगरमच्छ की ऐसी दोस्ती देखकर बाकी के मगरमच्छ हैरान रहते थे। दिन बीतता गया और वह चिड़िया हर सुबह और शाम उसके पास आया करती थी। लेकिन एक रात की बात है जब जोरदार आंधी तूफान आया, वह पेड़ गिर गया जिस पर वह चिड़िया रहती थी और साथ में बेचारी वह चिड़िया भी मर गई। लेकिन बेचारा मगरमच्छ आज तक अपने दोस्त चिड़िया की आने की राह देखता रहता है। तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि किसी से दोस्ती ऐसे रखें कि आपके जाने के बाद भी वो हमेशा आपको याद करते रहे।